आज हम यहाँ पर कर्नाटक में जो भी ये गांव है मोतीबियाल में हमने AWPS वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड का जो कप डॉग का रिजल्ट है वो हमने लिया है श्रवण सर के माध्यम से। श्रवण सर के भाई साहब है इनका, और आज हमारे साथ में हैं प्रकाश मीणा सर जो कि सिद्धपुर में रेलवे में जॉब कर रहे हैं, और आज कर्नाटक में यहाँ पर आए। तो मैं सर से पूछना चाहता हूँ, सर के माध्यम से, आपको जो कफ की प्रॉब्लम थी वो कितने साल से थी और आपने उसके लिए क्या मेरे क्या? को 8 साल से प्रॉब्लम था कफ का। 8 साल के अंदर मैंने बहुत जगह गया लेकिन कहीं पे भी अच्छा रिजल्ट नहीं निकला। लेकिन ये 200 और 200-400 ml का दवा लिया, उसको मेरे को 99% आराम मिला। ये आपको कफ डॉग लगभग कितना टाइम हुए लेते हुए? करीबन 14 दिन हो गया मेरे को। 14 दिन में आपको कितना रिलीफ मिल रहा है, कैसा लग रहा है? मतलब 99% मेरे को ये रिजल्ट मतलब मिल गया है कि मेरा कफ खत्म हो गया। तो सर आगे आप इससे पहले सर आपने किस हॉस्पिटल में अपना इलाज करवाया? मैंने पहले स्टार्ट में बीजापुर में डॉक्टर वो था देश पांडे, उससे करवाया था। उसके बाद मैं पूना गया और पूना में कावड़िया डॉक्टर करके है, उससे कराया। उसके बाद में मैंने जोधपुर में 3 डॉक्टरों से इलाज किया लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। आखिर में मैंने ये लिया, उसके बाद में मेरे को रिलीफ मिला और आराम मिला। 99% रेडी हूँ मैं। आपके लिए सर जो हॉस्पिटल में कितना मिनिमम खर्चा हो गया जिसमें आपने मेरे इलाज को करवाया? करीबन 2-2.5 लाख रुपए मैंने खर्च कर दिया हॉस्पिटलों में घूमते घूमते 8 साल में, लेकिन कोई रिलीफ नहीं मिला। अभी सर जब इससे आपको फायदा हो गया है तो आप लोगों को ही मैसेज देना चाहेंगे जिससे? मैं यही मैसेज दे रहा हूँ कि जो ये कंपनी है कप डॉग प्रभावी क्लॉथ और क्या इसका SLPS वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड है। लेकिन ये दवा लेने से इंसान को कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। कफ के लिए बहुत अच्छी चीज़ है ये, और हर इंसान को ये लेना चाहिए। चाहे कफ है तो भी लेना चाहिए, ना हो तो भी ये महीने में 1-2 बार यूज करने से इसको आराम मिलता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ये सर ये दवाई काम कर रही है लोगों के लिए, तो दूसरी जो मेडिसिन है आपकी कह रहा है कि वो भी लोगों के लिए काम करेंगी दूसरी बीमारियों में? जिनको जो जैसी बीमारी है उसमें अगर वो टाइम टू टाइम नियमित रूप से लेंगे तो वो करेंगी। थैंक यू सर, धन्यवाद सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सरवन सर जी, आप कुछ इनके बारे में और कुछ ज़्यादा जानकारी दे सकते हैं? सर मैंने तो जो है इनके बारे में जानकारी बोले तो भाई साहब है मेरे, ये बड़े भाई साहब हैं। तो इनको जो प्रॉब्लम थी मेरे को भी पता था, बहुत जगह मैं इनके साथ हॉस्पिटल में गया हूँ। जब हॉस्पिटल में गए जहाँ पे ट्रीटमेंट लिया, लेने के बाद में फिर का वही वो प्रॉब्लम हो रहा है। तो आपके माध्यम से मुझे पता चला कि इससे जो रिजल्ट मैंने मेरे ससुर जी को दिया था पहले फर्स्ट में, उनको रिजल्ट मिला था 8-15 दिन के अंदर में। तो उसके बाद में उनको जो प्रॉब्लम थी, बेड रेस्ट पे थे, 2 महीने से नहीं उठ पा रहे थे, खाना भी नहीं खा रहे थे। इस कंपनी के मैंने जो 3 प्रोडक्ट उनको दिए थे, ट्रिपला उनको दिया था मैंने, और नॉनी उनको मैंने दिया था, कप डॉग दिया था। जो 20 साल से उनको खांसी है, लॉकडाउन के बाद में वो कहीं भी जा नहीं रहे थे। एलोपैथी की जो 10 से 12 टैबलेट पर डे खा रहे थे, तो टैबलेट की गर्मी की वजह से उनको खाना नहीं जा रहा था। ये जब से मैंने दवा दिया उनको 90% रिलीफ मिल गया। अभी आराम से घूमते हैं, फिरते हैं। खाना भी जो 2 टाइम खा रहे थे 3 टाइम खाना चालू किया है। उसके बाद में मैंने भाई साहब को बताया कि आप भी ये लीजिए, तो इन्होंने लिया, इनको भी अच्छा रिलीफ मिला। मुझे बहुत खुशी हो रही है इस चीज़ की। बहुत बढ़िया। तो आप आपके माध्यम से और टीम के माध्यम से अगर लोगों के कुछ संदेश पहुंचाना चाहते हैं तो प्लीज़ आप कुछ लोगों को क्या प्रमोट करना चाहिए? जब मुझे रिलीफ मिला, मेरे जो लोगों को मैंने दवा दिया मेरे हाथ से, उनको रिलीफ मिलने के बाद में मैं खुद आपके कंपनी से ज्वाइन हुआ हूँ, और मैं इस कंपनी में जहाँ तक हो सके लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचाने की कोशिश करूँगा। मेरा उद्देश्य यही है। बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद, आपका आभार है। और ऐसे ही हमारे जो SLPS वेलनेस के जो प्रोडक्ट है वो बहुत रिजल्ट और बहुत बढ़िया काम करते हुए लोग, मेन बात है जो रिजल्ट जो लोगों को मिल रहे हैं वो रिजल्ट लेके लोगों की जब सेहत सुधर रही है, उस सेहत सुधरने का जो समाचार हमको मिलता है, हमको उससे बड़ी खुशी और कुछ नहीं है। बाकी धन्यवाद।